हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सब। आइए फ्रेंड, आज हम जानते हैं। ये देख सकते हैं कि हाँ कि पंखे के अंदर आवाज़ आ रही है। ये आवाज़ क्या होता है कि बेरिंग की आवाज़ होती है पंखे के अंदर। जैसे सूखने लग जाता है बेरिंग, तो उसकी वजह से ये आवाज़ पंखे के अंदर आती है। चूँ चूँ की आवाज़ आपको सुनाई दे रही होगी। तो आज हम इसको सही करने की कोशिश करेंगे कि हमारा पंखे की जो आवाज़ है वो बिल्कुल बंद हो जाए। तो इसके लिए हम सबसे पहले, मेरे पास में देख सकते हैं ये मोबिल ऑयल है, या जो मोबिल ऑयल की एक कुप्पी है मेरे पास में। इस मोबिल ऑयल जो होता है, जैसे कोई गाड़ी के अंदर, जो बाइक के अंदर जो हम मोबिल ऑयल यूज़ करते हैं, उसका जो वेस्ट मोबिल ऑयल होता है, उसको हम इसके बेरिंग के अंदर डालेंगे तो पंखे की आवाज़ गायब हो जाएगी। तो देखते हैं हम, आपको डाल के दिखाते हैं कि कैसे हम पंखे की आवाज़ को बंद कर पाएंगे। तो हमने ये पंखा बंद कर लिया है। अब हम इसके अंदर, अब पंखे के जो बेरिंग है उसके अंदर हम अपना ये ऑयल डालेंगे। देख सकते हैं पंखा रुक गया है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये पंखा है मेरा ये। तो मैंने ये देख सकते हैं, ये पंखे के आसपास जो बेरिंग जो होता है हमारा ये, तो बेरिंग की जो रोड है इसके हम आसपास सफाई कर लेंगे। ये मैं अपने बिल्कुल ही इसके मैंने जो ऑयल है इसको डाल दिया है इसके अंदर। देख सकते हैं पंखे को हम घुमा घुमा करके इसके अंदर हम ऑयल डालेंगे, जिससे कि ऑयल बिल्कुल नीचे तक चला जाए पंखे के। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, तेल की मात्रा हम उतनी ही रखेंगे कि ज़्यादा तेल ना डाला, कि ज़्यादा तेल डालने से ये नहीं है कि पंखे के बाहर आ जाए इसमें, तो हमारी दीवार वगैरह या घर में रखा हुआ सामान ख़राब हो जाए ऑयल से। तो देख सकते हैं हमने ऑयल डाल दिया हमने। इसको 2-4 बार हम घुमा लेंगे इसके पंखे को, कि ऑयल जो है बिल्कुल नीचे तक चला जाए। अब हम आपको चला करके दिखाते हैं पंखा। ये पहले हम इसकी कनोपी को नीचे कर लेंगे। ये देखिए, ठीक है फ्रेंड्स, अब हमने तेल डाल दिया इसके अंदर, मोबिल ऑयल, और हम इसको चालू करके दिखाते हैं। आवाज़ जो बंद हो गई है, देख सकते हैं हमारा पंखा चालू हो चुका है। देखिए, कोई भी आवाज़ नहीं है पंखे के अंदर। ऐसे फ्रेंड्स, आप भी अपने घर के जो पंखे की आवाज़ है उसको ठीक कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, देख सकते हैं हमारा पंखा बिल्कुल ओके, फर्स्ट क्लास चल चुका है। ठीक है फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा चैनल। ओके।